ओके, WHO मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट के मुताबिक कफ एंड कोल्ड सिरप ऐसा है जिसमें एथिलीन ग्लूकोन जिसकी मात्रा ज़्यादा होगी उससे क्या आएगा, उसमें टॉक्सिस पाया जाएगा। तो ह्यूमन के लिए बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है। उससे कैंसर भी हो सकता है या इससे इंसान भी मर सकता है। इसी रिपोर्ट पर एक आया है जो कुछ कंट्री में बच्चे लोग ये सिरप पिए हैं, उससे उनका डेथ हुआ है। अभी उन पर सब पर जांच पड़ताल चालू है, देखिए क्या आता है।